95,000 20,000 की बेंच फ्रिज जाएगी जिसमें मेरी मम्मी खुश रहेगी। ठीक है, 20,000 की टीवी आएगी जिससे मेरी मम्मी खुश रहेगी। और क्या हो गया भाई, बाकी वजह के पैसे उतने में 10.5 आएगी भाई 307 iPhone 14 Pro। भाई वाह, एक मिनट वीडियो देखी थी, पता है कैसे? एक मिनट वीडियो देखी थी, पता है कैसे? इसमें 2 फ्रिज आएंगे, एक वॉशिंग मशीन, एक वॉशिंग मशीन, एक टीवी, बाकी में रखते हैं।